Today we are going to study about acid rains. As usually students know about acid rains. When we talk about acid rain, जब मैं बात करता हूँ एसिड रेन की, तो मेरे ध्यान में यही आता है कि इंडस्ट्रियल यूनिट्स जो होते हैं, पावर स्टेशंस जो होते हैं, इनसे ये एक्चुअली इंडस्ट्रियल यूनिट्स, पावर स्टेशन रनिंग ऑन कॉल, so emit out carbon dioxide, sulfur dioxide and nitrogen ऑक्साइड। तो ये गैसेस emit आउट करते हैं और यही गैसेस डाइल्यूट होकर, मीन्स ये डाइल्यूट कब होती है, जब ये वाटर वेपर से जाकर मिलती है, मीन्स मॉइस्चर से जाकर मिलती है। तो ये डाइल्यूट, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड डाइल्यूट जब वाटर वेपर से मिल जाता है तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड बन जाता है, और जब नाइट्रोजन ऑक्साइड वाटर वेपर से जब मिलता है तो नाइट्रस एसिड बन जाता है, जिसका फॉर्मूला है HNO2। और जब कार्बन डाइऑक्साइड वाटर वेपर से जाके मिलता है सो कार्बोनिक एसिड बन जाता है, जिसका फॉर्मूला है H2CO3। सो ये तो मैंने आपको गैसेस बता दी। अब यही गैसेस जब रेन वाटर के साथ आती है, मीन्स टूवर्ड्स द अर्थ सरफेस, सो यही एसिड्स जब वाटर वेपर से जाके जब रेन से जाके रेन वाटर से जाके मिल जाती है तो ये रेन बन जाती है एसिडिक रेन। सो दीज रेन आर कॉल्ड एसिड रेन्स। सो अब हम इसका इम्पैक्ट पढ़ते हैं। इसका इम्पैक्ट क्या होता है, असर क्या होता है, इफेक्ट क्या होता है एसिड रेन का। सो एसिड रेन का जो इफ़ेक्ट होता है, ज़्यादातर इसका इफ़ेक्ट जो होता है वो रेस्पिरेटरी एलिमेंट्स होते हैं। जैसे एयर पैसेज वे होता है उसमें बहुत सारी बीमारियाँ, उस एयर पैसेज वे में बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती है, जैसा कि रेस्पिरेटरी मैंने एलिमेंट्स कहते हैं बीमारियों को। सो एलिमेंट्स आफ्टर रेस्पिरेटरी एंड स्पेशली इन ह्यूमन्स में ज़्यादा होता है, स्पेशली रेस्पिरेटरी एलिमेंट्स। बट जब हम बात करते हैं लाइक आर्कियोलॉजिकल स्टोन्स, जो स्टैचूज़ होते हैं, मेटालिक स्टैचूज़ होती हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। और जब हम बात करते हैं, और जैसे एनिमल्स, क्रॉप्स होते हैं, अदर प्लांट्स होते हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं यही एसिड रेन। थैंक यू।